उसका जिस हिसाब से दाढ़ी है ना, मेरे को तो लगता है लड़की सीधा भड़क ही जाएगी उस पर। एक गुंगा बोल रहा है कुछ तो। वो बंदी देखना कैसे देख रही है उसको। क्या कर रही है? ये क्या है, उससे तो खुद से गया चुटी है वो। भाई ये नहीं कंप्लीट नहीं है भाई। यो कर दिया मैंने। कंप्लीट नहीं हुआ भाई जो बोला था वही तो किया। लड़की तेरे को खिलानी चाहिए। आज तो तेरे को खिलानी चाहिए। या तो रेड सॉस या तो और नहीं मैं वापस जा रहा हूँ। भाई वो लड़का मेरा ना बैंड बजाएगा उसका। ये हो गया भाई, सबको खिला दिया मैंने। भाई अबे सबको खिला गया है अभी।